मैडम सर, मैडम सर, मैडम पानी पानी पीजिए, पानी पीजिए। हाँ, जरूर किसी दुश्मन ने याद किया होगा। आपको कैसे पता कोई दुश्मन याद कर रहा है? देखो तो कितनी जानलेवा हिचकी आई है। दोस्त ऐसे ऐसे याद करते हैं क्या? ये जरूर कोई दुश्मन ही याद कर रहा है आपको। करिश्मा मैडम। और कौन हो सकता